गुड मॉर्निंग दोस्तों। होम्योपैथिक मेडिसिन फॉर कफ खांसी का होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन। पहले 4 दवाओं का एक कॉम्बिनेशन बनाएंगे जिसमें पहली दवा ब्रायोनिया 30, दूसरी दवा ड्रोसेरा 30, तीसरी दवा इपिकॉक 30 और चौथी दवा स्पॉन्जिया 30। इस कॉम्बिनेशन से 15-15 बूंद दवा सुबह, दोपहर और शाम 3 बार पीना है। और साथ में एक मदर टिंचर का कॉम्बिनेशन बनाएंगे जिसमें पहली दवा ओसिमम सैन क्यू और दूसरी दवा जस्टिशिया क्यू। इस कॉम्बिनेशन से 20-20 बूंद दवा सुबह, दोपहर और शाम 3 बार इसे भी पीना है। धन्यवाद।